आपको बताएंगे कि अगर आपके सैमसंग मोबाइल से कॉल करने पे आवाज़ न जा रही है ना आवाज़ आ रही है, तो फिर इसका क्या सॉल्यूशन है ये हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो देखिए, आपको करना क्या है कि आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स में। और जब आप अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पे ऐप्स में। और जैसे आप ऐप्स में जाएंगे तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ हम आ चुके हैं ऐप्स में। ऐप्स में जाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको जाना है, डायलर देखना है कहाँ है आपके मोबाइल में, डायलर कहाँ पे है। तो इस तरीके से आपको स्क्रॉल करना है और फ़ोन, यहाँ डायलर और या फ़ोन दोनों में से कोई हो तो चलेगा, और फ़ोन है इसमें। तो इसमें जाने के बाद आपको क्या करना है कि 4 स्टॉप पे जाना है, 4 स्टॉप कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है कि स्टोरेज पे जाना है और क्लियर डाटा पे जाना है। और यहाँ पे डिलीट हो जाएगा, क्लियर डाटा पे कुछ नहीं करना है, कैचे पे कुछ नहीं करना है, इस पर कुछ इसको टच करना ही नहीं है। तो आपको फिर क्या करना है कि आपको बैक आ जाना है। और बैक आने के बाद आपको एक चीज़ और देखना है सेटिंग्स में जा कर के यहाँ पे कि आपका मोबाइल में कोई अपडेट्स तो नहीं आया हुआ है। कोई अपडेट्स अगर आया होगा तो चेक कर लीजिएगा कि कोई अपडेट्स आया होगा, तो आप अपने मोबाइल को अपडेट्स कर देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। इसके बाद आपका जो प्रॉपर तरीके से काम करने लगेगा और आवाज़ आएगा भी और आवाज़ जाएगा भी, किसी तरह का कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। इसका यही सॉल्यूशन है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।